Hey, welcome back to our channel. In today's video, I will tell you how to enable virtual RAM storage, यानी कि इस फ़ोन में वर्चुअल रैम मेमोरी कैसे बढ़ाएं। दोस्तों, सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग्स में जाना होगा। फ़ोन सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ फाइंड कीजिए रैम एक्सपेंशन। आप इस इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करके सीधा रैम सेटिंग्स में जा सकते हैं, या तो फ़ोन सेटिंग्स ओपन करने के बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ जाइए। नेक्स्ट अबाउट डिवाइस पे क्लिक करेंगे। अबाउट डिवाइस में आपको इस फ़ोन के रिलेटेड बहुत से डिटेल्स देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट रैम ऑप्शन पे टैप करेंगे। दोस्तों, 64 GB इंटरनल स्टोरेज में आप रैम एक्सपेंशन नहीं कर सकते। रैम बढ़ाने के लिए इंटरनल स्टोरेज मिनिमम 128 GB होना चाहिए। तो पहले रैम एक्सपेंशन फीचर्स को टर्न ऑन कीजिए। इसके बाद आपके डिवाइस में इंटरनल स्टोरेज के हिसाब से 6 GB या 8 GB तक रैम एक्सपेंड कर सकते हैं। रैम एक्सपेंड करने के बाद फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करना होगा। रिस्टार्ट का मतलब है फ़ोन स्विच ऑफ करके वापस ऑन कर लेना। उसके बाद आपके फ़ोन में वर्चुअल रैम स्टोरेज ऐड हो जाएंगे। अब इस डिवाइस में इंटरनल स्टोरेज का कुछ हिस्सा वर्चुअल रैम ले लिया। एग्जाम्पल, पहले इस फ़ोन में 6 GB रैम एंड 128 GB इंटरनल स्टोरेज था, जिसमें 26 GB भरा हुआ था। अब रैम हो चुका है 10 GB एंड इंटरनल स्टोरेज में हो गया 30 GB। तो दोस्तों, इस तरीके से आप अपने फ़ोन में इंटरनल स्टोरेज को वर्चुअल रैम बना के इस्तेमाल कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल था। तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।